जैसे देख सकते हैं सुबह हम मैगी बना रहे हैं, तड़का लग रहा है। सुबह हमने रात को मीट चाप बना दिया होगा। ये ब्रो, ये बंदा इधर खड़ा है, इसकी बचपचाई बहुत हुई। ठुक ठुकाई बहुत हुई। सीधा को चलता है बंदों के साथ। हाँ जी, कनेक्शन है। हाँ जी, क्या एक्सपीरियंस है आपका? देखो इधर देख। अंदर पे बैगू वीडियो बनते रहे। और पानी साल है, हल्दी पूरी नहीं, मैं बढ़िया ही मोटी नहीं, मैं ज्यादा बोल नहीं हल्दी पानी। ए भाई तू है देख, दिमागी बंदा था। और वाह ने और बड़ा है। मैं हूं बुलाई आपकी बात बना देगा। वो बीच तो ना बैठ नहीं बैग छोड़ के यार वीडियो ला से बैठ दी बेंच वीडियो होती तेरा बीच में फोटो खींच रहा। अंधेरा यार कुछ